अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये हमारे इंडिया से कस्टमर आए थे, शादी पे आए हुए थे और चाहते थे कि एक नया लुक आए इनके सर पर। इनको अब अमेरिकन हेयर यूनिट लगा के आपको दिखाते हैं कि किस तरह से ये इनकी लुक, इनका स्टाइल, इनकी पर्सनैलिटी डेवलप हो रही है। नाज़रीन, एक नई चेंज लेकर ये वापस इंडिया जाएंगे और कितनी खूबसूरती के साथ ये यूनिट को अटैच किया जा रहा है। देखें, ये देखें कितना अच्छा इनका लुक आया है। ये चंद दिन पहले इन्होंने, चंद हफ्ते पहले ये लगवाया था इन्होंने पीस, और अब इस पीस की हेयर स्टाइलिंग आपके सामने है। इसकी लुक देखें, इसका स्टाइल देखें, ये देखें, ये देखें सर, ये देखें कितनी अच्छी हेयर स्टाइलिंग हुई हुई है। और आपके सामने मैं इसको यूनिट को लगा रहा हूँ और मुझे भी अब आस्ता आस्ता ये आप देखेंगे कि ये स्टाइलिंग जो है आपके सामने है। और एक ये देखिए नाज़रीन, ये बिल्कुल एक नई लुक है, एक नया चेहरा है। ये शादी पे आए हुए हैं, ये शादी को खूब इंजॉय करेंगे और एक नई लुक के साथ, एक नई पर्सनैलिटी के साथ जो कि ये साथ लेके जाएंगे। इनकी लुक ही चेंज हो गई है ये यूनिट लगाकर। वक्तन फ़क्तन हम आपको कोई ना कोई अटैचमेंट के बारे में, हेयर पीस के बारे में, यूनिट के बारे में मुस्कुरा भी जाते रहते हैं ताकि आप इस हमारी ऑफ़र से फ़ायदा उठाएं और आप भी इस तरह के बाल लगवा सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।